दोस्तों, दादाजी को उनके खेत में एक बड़ा सोने का अंडा मिलता, जिसको देखकर दादाजी एकदम हैरान हो जाते। उसके बाद दादाजी सोने के अंडे को अपने घर लेकर आते और घर में रख देते। अगले दिन अंडे में से एक बड़ी और सोने की बतख निकलती है। बतख खूब सारा सोने का अंडा देती है, जिसको देखकर दादाजी बहुत खुश होते। दादाजी अंडे को बेचने बाजार ले जाते और बेचकर खूब पैसा कमाते। दादाजी एक दिन अंडा बेचने बाजार चले जाते, जिसके बाद बतख के पास एक बड़ा एनाकोंडा सांप आ जाता और बतख को मार देता है। बतख वहीं मर जाती। दादाजी बाजार से आते, बतख को मरा हुआ देखकर फूट फूट कर रोने लगे। फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।